Maybe we'll start with a new topic that is about the physiological performance and load shedding. Before we start up this topic, I would like the students, if they have any questions from the last topic that we covered regarding the periodontal ligaments. So you have 5 minutes of this lecture which you can ask me questions regarding the previous topic. I can just revise any of the topics if you want. And previously, I think when I left the last lecture, there was a question from a student regarding the septum typus. So, what you need to know that, like any other periodontal ligament, transseptal typus, they can also remodel. But the only difference between the other periodontal typus and transseptal typus is that transseptal typus require force for a bit longer duration so that they can adapt accordingly. Okay? As compared to the other fibers. So this is the reason why, in order to avoid orthodontic rehab so that the roots or teeth do not come back to their older position, you have to apply force on transseptal fibers for a longer duration so that they adapt accordingly. Otherwise, all the periodontal ligaments, they have the fibroblast cells arranged around them, and that is how, like any other periodontal ligaments, all these periodontal fibers can adapt with the help of activity of the fibroblast. If you have any question, other question regarding the previous topic, you are most welcome to ask. Starting with the next chapter, it is chapter 10 in your books, the physiological performance. In this lecture, we will be covering the different patterns of the movements that are going to occur. Then we will discuss in detail the pre-eruptive movements, then the histological features that we can
observed during both these life moments. And lastly, we will discuss what are the possible factors that ought to be responsible for pre-eruptive as well as the eruptive movements. And then we will find out which factor actually is responsible for these movements. So first of all, starting off with the pre-eruptive movement. Before that, I'll just revise the different patterns of eruptions or of movements that are known to us. First of all is the pre-eruptive movement, the eruptive movement, and then is the post-eruptive movement. Starting up with the pre-eruptive movement, so as the name is very clear, that these are the movements that occur before the tooth erupts into the oral cavity. So this is how we can define this type of tooth movement. So the movement made by both the deciduous and permanent teeth. Basically, it is not the movement of this, but the movement of the tooth germ. So as we know that before the teeth erupt into the oral cavity, it is first of all going to develop through the different stages. And this is how we define it. Both the deciduous and permanent teeth, before they erupt into the oral cavity, they attain different positions within the jaws. इसका रीजन क्या होता है कि जैसे जैसे आपका हारना टुकड़ जाम जो है वो पूरी तरह से डेवलप हो रहा होता है, इसी तरह से जो मैक्सिला और मैंडिबल हैं उनकी भी तो ग्रोथ होती है ना बेटा, तो जिस तरह जिस हिसाब से उनकी ग्रोथ होती है उसी हिसाब से जॉ के अंदर जो टुकड़ जाम है उसकी पोजिशनल चेंजेस भी आती है। किस किस तरह से आती है डिस्कस टाइम अहेड। So now starting up first of all with the pre-eruptive foot movement, we will first of all discuss the pre-eruptive movement of the deciduous teeth, as these are the first teeth to erupt in the oral cavity. So you see that एक तरफ जो है आपके deciduous teeth की development होगी during the pre-eruptive movements. साइमल्टेनियसली क्या हो रहा होता है कि आपके जो जॉज होते हैं जो मैक्सिला और मैंडिबल है उनकी भी डेवलपमेंट हो रही है, ठीक है। अब जब फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैक्सिला मैंडिबल डेवलप करते हैं दे आर इन वेरी स्मॉल साइज, ठीक है। तो उसी स्मॉल साइज मैक्सिला या मैंडिबल में आपके डेसिडुअस टीथ के टूथ जर्म पड़े होते हैं। तो ऑब्वियसली आपको पता है कि जॉ जितना छोटा होगा उतने ही जो ये टूथ जर्म है वो एक दूसरे के करीब पड़े होते हैं, उसको आप कह देते हो दैट दैट इज अ सिचुएशन इन विच यू कैन ऑब्जर्व द क्राउडिंग ऑफ द टूथ जॉइंट्स विद इन द जॉस। इवन सेकंड पॉइंट टेल्स यू अबाउट दैट द रैपिड ग्रोथ ऑफ द टूथ जॉइंट एंड ऑफ द जॉस इट इज गोइंग टू लीड टू अ सिचुएशन इन विच द टूथ जॉइंट्स आर गोइंग टू बी इन अ वेरी क्राउडेड पोजीशन, ठीक है। अब ये क्राउडिंग हैपन कैसे होती है, वंस योर जॉ हैज कंप्लीटली डेवलप, अब क्या होता है कि विद एवरी पासिंग टाइम दैट जॉ इज गोइंग टू इंक्रीज इन साइज, इट इज गोइंग टू इंक्रीज इन इट्स लेंथ विड्थ एंड हाइट, ठीक है। तो जैसे जैसे ऑब्वियसली वो लेंथ या विड्थ और हाइट में इंक्रीज करेगा तो इससे क्या होता है कि इन टीथ जॉ जो पहले क्राउडेड पोजिशन में होते हैं उनको स्पेस मिल जाती है, ठीक है। तो नाउ द थर्ड पॉइंट वी फोकस ऑन थर्ड पॉइंट, इसमें क्या लिखा है द ग्रोथ ऑफ द जॉ परमिट्स द टूथ जॉम ऑफ सेकंड मोलर टू मूव इन बैकवर्ड पोजीशन, ठीक है।
आपको पता है जब जॉ लेंथ में ग्रोथ रहेगा इसकी वजह से क्या होता है कि जो आपके इंटीरियर टीथ होते हैं उन्हें जो कि फॉरवर्ड पोजीशन में आना होता है, जब आपके जॉ की लेंथ और हाइट इंक्रीज करती है तो ये इंटीरियर टीथ का जो फुट जैम होता है फॉरवर्ड मूव कर देगा। ठीक है, और इसी तरह से आपका जो सेकेंड मोलर रीजन पे जो सेकेंड मोलर का घुस जाना एज द रिजल्ट ऑफ ग्रोथ और लेंथनिंग ऑफ द जॉ, ये जो सेकेंड मोलर घुस जाना है इट विल मूव इट टू अ बैकवर्ड पोजीशन एज कंपेयर टू द इंटीरियर टीथ। ठीक है, तो ये जो बेसिकली ग्रोथ के साथ में जो दांत पूरी पूरी अपने जो एरिया से मूव करता है एज अ होल, बजाय कि सिर्फ क्राउन या रूट पोजीशन मूव करें, जब भी आपका दांत पूरी तरह से एज अ होल रूट समेत मूव करता है तो उसको आप कहते हैं बॉडीली मूवमेंट ऑफ द। बॉडीली मूवमेंट ऑफ द ग्रोथ कब हो रही है? वंस द लेंथ विड्थ एंड हाइट ऑफ द जॉ इज गोइंग टू इंक्रीज इन साइज। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, ये तो आपकी होगी प्री इरप्टिव मूवमेंट जैसे इट वाज स्टील। उसके बाद आपके डिस्प्लेस टीथ का जो टॉप जाम है वो डेवलप करता है इनेमल डेंटिन, इसी तरह से सारे हार्ट टिश्यू डेवलप करेंगे और रूटेड इरप्शन के लिए ओरल कैविटी में आए। ठीक है, देन वी कम टू द प्री इरप्टिव मूवमेंट ऑफ द परमानेंट टीथ। तो परमानेंट टीथ में क्या होता है कि इन केस ऑफ परमानेंट टीथ जो टॉप जाम होता है तो एज इट इज जैसे कि डेसिडुअस टीथ है वो दैट इज कवर्ड बाय अ बोनी क्रिप। बोनी क्रिप होता है कि जो एक बोन की जो लाइनिंग होती है दैट इज बेसिकली कवरिंग द जैम, उसको बोनी क्रिप कहते हैं। ठीक है, तो द परमानेंट टीथ विल बी कवर्ड बाय द सेम बोनी क्रिप दैट वाज कवरिंग द डेसिडुअस टीथ। ठीक हो गया, अब उसमें जो है इंटीरियर टीथ की इंटीरियर जो परमानेंट टीथ हैं जो प्री मोलर्स हैं वो जो मोलर्स हैं परमानेंट, इनकी पोजीशन जो है वो डिफरेंट होती है अकॉर्डिंग टू देयर लोकेशन। सो इन केस ऑफ द इंटीरियर टीथ व्हाट हैपेंस इज ये जो परमानेंट टूथ जैम होता है दैट लाइज ऑन द लिंगुअल एस्पेक्ट ऑफ देयर डेसिडुअस सक्सेशनल टीथ। ठीक है, इन केस ऑफ प्री मोलर्स क्या होता है, अब आपको पता है कि जो प्री मोलर होती है वो डेसिडुअस मोलर्स की जगह पर है, सो द प्री मोलर इज गोइंग टू बी पोजीशन बिटवीन द पोजीशन डाइवर्जेंट पोजीशन का मतलब होता है कि दे आर स्प्रेडेड, एक मीजियल और डिस्टल मोलर्स के दरमियान में जो है वो आपके परमानेंट डेंटिशन का क्रम वाला सेक्शन है, ठीक है, उस पोजीशन में जो है आपका प्री मोलर रख कर। Now when it comes to the permanent first molar, तो उसका आपको पता है कि there is no successional teeth of a permanent first molar। ठीक है, उस केस में क्या होता है कि this teeth is has a slightly mesial inclination। ठीक है, अब जिस तरह से आपका jaw grow करता जाता है तो ये mesial inclination के बजाय vertical position में आया। ठीक है, क्योंकि जब आपके डिसेंडुस की तरफ होते हैं तो आपको पता है कि उसी हिसाब से आपके जॉ का साइज है इट इज वेरी स्मॉल। सो वंस यू रीच द एज ऑफ 6 टू 7 इयर्स तो वो एज होती है जब आपका लोअर फर्स्ट मॉडल रख करते हैं, उसमें क्या होता है कि उससे पहले जो है आपका जॉ जो है वो लेंथ में ग्रो करेगा, देन देयर इज गोइंग टू बी अ स्पेस फॉर फर्स्ट मॉडल, फॉर द फर्स्ट मॉडल परमानेंट फर्स्ट मॉडल इज गोइंग टू एरप्ट द होल कैविटी, it is majorly inclined and once the jaw or the lower mandible has grown in its length the major inclination is puri vertical position mein aa jata hai and then that is how it erupts into the whole cavity. So this is developing mandible of a young individual jisme aap dekh sakte hain agar aksar jo deciduous teeth hain they are still present in a
pre-eruptive phase and they are surrounded by a bony crypt. Okay, that's a bony structure that is surrounding the earth before it erupts into the volcano. ठीक है, पीछे बिल्कुल एक जगह बनी हुई है, अंदर की मैंडिबल का साइज जो है, दिस इज द साइज ऑफ अ इंडिविजुअल ऑफ अबाउट 6 टू 7 इयर्स। पहले की मैंडिबल ग्रो करता है, ठीक है, उसके बाद आप देखिए कि अभी जो परमानेंट फर्स्ट मतलब पोजीशन दैट इज स्लाइटली फेशियली टिल्टेड, ठीक है, तो जैसे जैसे ये मल्टीपल ग्रो करता जाएगा इसकी स्पेस बनेगी और जब फर्स्ट होगा जो है ये होता है इजीली इंक्लाइंड होने के ये प्रॉपर वर्टिकल पोजीशन में आया था। सो दिस दीज आर ऑल द प्री इरप्टिव मूवमेंट्स ऑफ द सेटवर्स एज वेल एज द परमानेंट टेप दैट हाउ द जॉ इज गोइंग टू ग्रो इन लेंथ विड्थ एंड हाइट एंड हाउ दीज कुछ जर्म्स ऑफ द सेटवर्स एंड परमानेंट डेंटेशन दे आर गोइंग टू मूव बिफोर दे इरप्ट इनटू द ओरल कैविटी। ठीक है, फिर ये एक स्टेज है मिक्स्ड डेंटिशन स्टेज। इसमें आपको ठीक है ऊपर भी आप देखें प्लेयर रूम से। This is जो आपको पिक्चर में नजर आ रहा है जो मेंटिपल में है, दिस इज द फर्स्ट परमानेंट फर्स्ट मोलर, ठीक है, और जो उसके पीछे जो अभी बोनी क्रिप्ट में प्रेजेंट है दैट इज द परमानेंट सेकेंड मोलर। सो एज द जॉ इज गोइंग टू इंक्रीज द लेंथ जो मीजियल टेंट है इसका खत्म हो जाएगा और फिर प्रॉपर जो दांत है एक वर्टिकल पोजीशन में आएगा। ठीक है, सो दिस इज वन ऑफ अदर इमेजेस दैट शोस यू हाउ दिस प्री इरप्टिव मूवमेंट्स आर गोइंग टू अकर। उसके बाद आप लोअर टीथ में देखते हैं कि अगर आप पीछे से स्टार्ट करें तो सेकंड मोलर इज इन द प्रोनी क्रिप्ट, फर्स्ट मोलर हैज इरप्टेड, उससे आगे अगर आप आएंगे तो दैट इज द सेंट्रस सेकंड मोलर जिसके नीचे जिसकी रूट्स के दरमियान जो है फर्स्ट मोलर सॉरी सेकंड प्री मोलर। ओके, सो आई शो यू दिस इन द इमेज थ्रू द एरो हेड। ठीक है, ये जो मैंने एरो अभी बनाया दिस एरो हेड इज एक्चुअली शोइंग द पोजीशन ऑफ द सेकंड प्रीमोलर जो कि कहां पे प्रेजेंट है बिटवीन द फ्लेयर्ड और डाइवर्जेंट रूट ऑफ द डेसिडुअस सेकंड मोलर। ठीक है, इसी तरह से इस नाम के बिल्कुल ऊपर अगर आप देखें तो मैक्सिलरी डेसिडुअस सेकंड मोलर, ठीक है, इसकी रूट्स के दरमियान में पीछे से जो दांत तरफ हो रहा है दैट इज द मैक्सिलरी सेकंड प्री मोलर। इसके भी अगर मैं आपको एरो हेड से शो करूं ऊपर जो मैंने एरो हेड बनाया दिस इज द पोजीशन ऑफ द अनइरप्टेड सेकंड प्री मैक्सिलरी सेकंड प्री मोलर दैट इज प्रेजेंट अंडर द डेसिडुअस सेकंड मोलर। ठीक है, इसी तरह से आप आगे भी देखो इससे अगले वाला जो दांत है दैट इज फर्स्ट प्री मोलर। This is how the different permanent teeth are positioned at the pre-eruptive stage. Okay, lastly, आपको इस image में मैं एक और चीज दिखा रहा हूँ, that is the position or the eruptive position of the
auxiliary second molar. Third arrow that I have drawn over here. Posterior position. This is the second premolar, second molar. Auxiliary second molar. इस केस में क्या होता है कि वंस मैक्सिला हैज नॉट गॉन टू इट्स कंप्लीट लेंथ इस वक्त ये जो मैक्सिला सेकंड मोलर का मतलब है कट है दिस इज प्रेजेंट इन डिस्टल पोजीशन ठीक है बट वंस द मैक्सिला ग्रोस टू इट्स कंप्लीट लेंथ इन डिस्टल पोजीशन से क्या है पेपर पार्टिकल पोजीशन में आ जाता है एंड देन into the oral cavity and maintains it up to the position. So this is how the different types of pre-eruptive growth movements occur in case of the sedulous nervous as well as the permanent red tissue. So now we come to the two very important factors that lead to these type of movements. So the two important factors that are very important regarding the pre-eruptive growth movement, these are the caudalic movement of the tooth gem, caudalic movement will be here once the jaw is going to grow in length, height and width. This is how the tooth gem is going to grow. So this is how these factors are important in case of the pre-eruptive movements. Secondly, आपको पता है कि जो दांत होता है, ये टूथ जो होता है, that is surrounded by a bony crypt. Clear नहीं? So I will just revise the pre-eruptive movements, okay, in
केस ऑफ डी इरप्टिव मूवमेंट्स आपने याद रखना है कि देयर इज दीस टाइप्स ऑफ मूवमेंट्स आर गोइंग टू अकर इन बोथ द परमानेंट एज वेल एज द डेसिडुअस डेंटेशन. In case of deciduous dentition, आपने याद रखना है कि when the deciduous dentition is developing, इनके जो कुछ टर्म होते हैं that these are present in the developing mandible. जो mandible होता है that is of a very small size. जिस तरह से mandible जो है वो grow करेगा उसी तरह से ये जो टूथ जैप होते हैं एंटीरियर टीथ के वो इंटीरियर पोजीशन में आ जाएंगे. ठीक है, उसी तरह से जो पोस्टीरियर टीथ के जो होते हैं या जो मोलर का टूथ जैप है वो इन्हें बैकवर्ड पोजीशन में मूव कर देगा. ठीक है, तो जिस तरह से मैंडिबल जो है वो ग्रो करेगा उसी तरह से जो क्लम्पिंग होती है डेसिडुअस टीथ टूथ जैप की वो रिलीव हो जाएगी. जब इनके जब परमानेंट टीथ में आना होता है, ठीक है, तो दैट आर बेसिकली गोइंग टू रिप्लेस द डेसिडुअस डेंटेशन, दे आर बेसिकली नोन एज द सक्सेशनल टीथ. वो क्या करते हैं, दे आर रिप्लेस्ड इन बेसिकली द सेम बोनी ग्रिप एज आर द डेसिडुअस टीथ. अब उसके हिसाब से इनकी पोजीशन क्या होती है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपने याद रखना है कि ऑल द डेसिडुअस all the permanent teeth they are present at the lingual aspect of the deciduous teeth within the jaw. ये होता क्या है कि in case of maxilla जो molar होता है that is first going to grow in a distal position and when the maxilla is going to attain its full length that distally placed second molar that is going to come into a vertical position. Same happens in case of the mandibular first molar. ये जब maxilla की length grow नहीं की होती, ठीक है, at the age of 6 to 7 years, once the mandible is going to grow, the first molar of that before it can have the sufficient space, you can see a slight mesial tilt in its position in this implant. ठीक है, फिर जिस तरह से ये मैंडिबल अपनी लेंथ में ग्रो करेगा बैकवर्ड भी, उसकी विड्थ भी इंक्रीज करेगी और हाइट भी इंक्रीज करेगी. इसकी वजह से क्या होता है, दांत जो है प्रॉपर वर्टिकल पोजीशन में आ जाता है, वो स्पेस होने की वजह से ओरल कैविटी में इरप्ट करते हैं. इसी तरह से आपको मैंने बताया था, ये जो पिक्चर है इसमें आप देख सकते हो किस तरह से जो आपके परमानेंट टीथ होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं अंडर द डेसिडुअस टीथ. ये बेसिकली एक स्टेज है द मिक्स्ड डेंटेशन स्टेज, ठीक है, जिसमें आपके मैक्सिलरी और मैंडिबुलर फर्स्ट मोलर जो है वो ओरल कैविटी में इरप्ट कर चुके हैं. ठीक है, अब इसमें आप सबसे पहले आए मैंडिबल की तरफ, जो मोलर यहाँ पे जो इरप्ट हुआ हुआ है, ठीक है, उससे पीछे जो है दिस इज द सेकंड मोलर दैट इज सराउंडेड बाय द बोनी एंड ग्रिप स्टिल इन एन अनइरप्टेड पोजीशन. इसको भी आप देखते हैं अभी एक मेसियली टिल्ट है. ठीक है, जब ये मैंडिबल फर्दर ग्रो करेगा तो ये जो मेसियली टिल्टेड टूथ है दिस इज देन गोइंग टू कम इनटू वर्टिकल पोजीशन. ठीक है, फिर आपका आ गया फर्स्ट मोलर दैट इज ऑलरेडी इरप्टेड. जो परमानेंट प्री मोलर है इस सेकंड प्री मोलर वो आप देखें दैट इज प्रेजेंट अंडर द डेसिडुअस सेकंड मोलर. दिस इज हाउ इट इज पोजीशनड इन बिटवीन द टू डाइवर्जेंट फ्रंट ऑफ द डेसिडुअस मोलर. सेम इज इन द केस ऑफ द मैक्सिला. मैक्सिलरी सेकंड मोलर अभी इरप्ट नहीं हुआ था, उसके हिसाब से आप देखेंगे अभी जो मैक्सिला है उसकी भी पूरी अभी डेवलपमेंट या ग्रोथ अभी नहीं हुई. इट इज डेवलप्ड बट इट हैज नॉट ग्रोन टू इट्स complete length. जब ये complete length पे grow नहीं किया होता maxilla, उस वक्त अगर आप radiograph में second molar की position देखें, maxillary second molar की, you can see that it is slightly distally placed. And once the maxilla is going to attain its complete length, you will observe that the distally placed second molar, it is then going to come into a
एक्सिलरी फर्स्ट मोलर आपको पता है ऐसे जैसे तरह रख हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे एरो हेड आ रहा है एट द पोजीशन ऑफ मैक्सिलरी सेकंड प्री मोलर एंड द क्राउन ऑफ दैट मैक्सिलरी सेकंड प्री मोलर इज प्रेजेंट स्लाइटली लिंगुअली बट इज प्रेजेंट इन बिटवीन द डाइवर्जेंट फोर्स ऑफ द डेसिडुअस मैक्सिलरी सेकंड मोलर, ठीक है। दो चीजें जो अहम होती हैं रिगार्डिंग द प्री इरप्टिव मूवमेंट्स वो होती है एक तो इसकी पोर्टली मूवमेंट, ठीक है, जो कि यहाँ पे उसने फर्स्ट पॉइंट बताया है। और सेकंड पॉइंट होता है कि पोर्टली मूवमेंट होती किस वजह से है, जब सेंटर ऑफ द कुछ जैम इज बिल्ड टू चेंज, सेंटर ऑफ कुछ जैम डाउन का प्रेशर तब चेंज होता है जैसे जैसे मैक्सिला और वेंटिकल जो है वो साइज में और विड्थ में और हाइट में ग्रो करते हैं, ठीक है। So this is basically the basic concept of these pre-eruptive movements, both in case of the decipus as well as the permanent teeth. Secondly, आपको पता है कि जो सारी movements होती हैं, these are basically occurring within the bony encrypt before the eruption to the oral cavity. तो इसको आप intraosseous movements भी कह सकते हो। Intraosseous, osseous कहते हैं bone को, ठीक है। आपको पता है कि जिस जिस तरह से ये दांत की मूवमेंट्स होते हैं उसी तरह से जो बोनी क्रिप्ट होता है उसकी रीमॉडलिंग भी उसी हिसाब से होती है। फर्ज कर लें कि पिछली ये जो पिक्चर है इसमें हमने बात की है कि यहाँ पे जो सेकंड मोलर है मल्टीपल इट इज स्लाइटली मीजियली इंक्लाइन, तो मीजियल इंक्लिनेशन की वजह से क्या होता है कि इस दांत पे जब प्रेशर पड़ता है तो मीजियल साइड की जो बोन है उसकी रिजॉर्प्शन होती है, ठीक है। और साइमल्टेनियसली क्या होता है कि डिस्टल साइड पे जो है बोन की डेपोजिशन होती है। सो दिस इज हाउ द बोन रिमॉडलिंग आल्सो गोज ऑन टू अकर ड्यूरिंग दीज प्री इरप्टिव मूवमेंट्स, ठीक है। सो बोन रिमॉडलिंग इज आल्सो वन ऑफ दैट अकर्स ड्यूरिंग द प्री इरप्टिव मूवमेंट्स। दिस इज also considered among the histological features of the pre-eruptive tooth movement. So whenever you are asked about the histological features that are observed during these movements, तो उसमें आपकी जो bone remodeling होती है within the bony encrypt उसके बारे में आप बता सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि mesial tilt है अगर tooth तो immediately वहाँ पे bone resorption होगी और डिस्टल साइड पे बोन की डेपोजिशन होगी। सो दिस इज हाउ द बोन रीमॉडलिंग प्रोसेस कंटिन्यूस टू अकर ड्यूरिंग द प्री इरप्टिव टूथ मूवमेंट्स। ठीक है, ये सारे वही आपको पॉइंट्स आगे पहले हमने डिस्कस किए, ठीक है। द परमानेंट एडिशन इट इज लिंगुअली प्लेस्ड with respect to the deciduous predecessors, ठीक है, and the tooth is going to change its position within the bony encrypt according to the growth of the jaws, ठीक है। ये एक histological image है, ठीक है, in case of pre-eruptive movements of the permanent teeth. So, इसमें अगर आप ऑब्जर्व करें तो आपको नजर आएगा कि ये एक टूथ जैम बड़ा हुआ है बिटवीन द टू रूट्स ऑफ अ डेसिडुअस मोलर, ठीक है। तो ये जो दांत है जो जिसके नीचे आपको एक क्राउन नजर आ रहा है प्री मोलर का, दिस इज द प्री मोलर क्राउन ऑफ अ प्री मोलर, ये किसके अंडर पड़ा हुआ है बिटवीन द डाइवर्जेंट रूट्स ऑफ द डेसिडुअस सेकंड मोलर, ठीक है। इसके साथ जो दांत रख हुआ है दिस इज द हिस्टोलॉजी ऑफ द परमानेंट फर्स्ट मोलर। सो दिस इज हाउ यू कैन ऑब्जर्व देम इन अ हिस्टोलॉजिकल इमेज, कि शायद इस तरह का इमेज आपकी जो है वो बुक में भी गिवन होगा, ठीक है।
secondly, we come to another type of movement that are known as the eruptive movements. These are the movements that can move out of from its position within the bone of the jaw to its functional position in the ganglion. Very clear, this is from the name that these are the movements that you can see once the hook is going to pass through the bone of the jaw and come into the functional position in the oral cavity. So this is how you can divine the eruptive movements. Then we come to some of the histological features of the eruptive movements. So before we start this, do you have any questions regarding the pre-eruptive movements? Any question you have regarding the pre-eruptive movements, you can ask. Intraosseous position होती है ना, आपको बताया था osseous is the word that is used for the ठीक है, intraosseous position of foot क्या होती है, when the foot is present in the bony crypt ठीक है, इस इमेज को अगर आप देखो ना, तो इसमें अक्सर आप दांत देखोगे नीचे ठीक है, they have not erupted into the oral cavity. So this is basically the intraosseous position of these tooth when these tooth are surrounded by a bony crypt and they have not erupted in the oral cavity. This is very clear. अब होता पता क्या है, जो आपके second question पूछा है कि when permanent teeth is erupted, new root develops. Obviously the new root is formed. ठीक है. इसमें क्या होता है कि जब आपका डिसेंडस टीथ क्रम्प होता है ठीक है, उसके पीछे से परमानेंट टीथ में आना होता है ठीक है. परमानेंट टीथ की जो फोर्स होती है ना, वो क्या होती है, वो दैट फोर्स वो क्या करती है कि जब ऑब्वियसली आपके परमानेंट टीथ में इरप्ट होना, उसकी अपनी रूट डेवलप हो रही होती है. जैसे जैसे परमानेंट टीथ की इरप्शन हो जाती है, तो वो परमानेंट टीथ का जो क्राउन होता है, दैट इज गोइंग टू अप्लाई सम सॉर्ट ऑफ प्रेशर ऑन टू द रूट ऑफ द डेसिडुअस टीथ. इसकी वजह से क्या होता है कि जो डेसिडुअस टीथ की रिजॉर्प्शन हो जाती है अक्सर केसेस में, बहुत रेयर होता है, स्पेशली इन केस ऑफ मोलर्स. कभी कभी जो छोटी छोटी टूथ है वो रिटेन रह जाती है, अदरवाइज ड्यू टू द प्रेशर ऑफ the crown of the permanent molar, permanent teeth, उसके जो impact होता है, उसकी वजह से उसकी जो है वो resorption होती है. अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी किसी जो है छोटे बच्चे का दांत निकलता है, जो सिर्फ crown section होता है, तो root is not there. उसकी वजह ये होती है कि root resorption because of the force of permanent teeth pressure, उसकी वजह से वो resorb हो जाता है. जिस तरह से ये टूथ जर्म होता है, अगर आपने टूथ डेवलपमेंट पढ़ी हो, टूथ डेवलपमेंट जो है वो डेसिडुअस टीथ की भी उसी तरह से होती है और परमानेंट टीथ की भी उसी तरह से पूरी होती है कि पहले उसका क्राउन सेक्शन बनता है, इनेबल डेंटिन बनेंगे, फिर साथ ही जो है उसकी रूट डेवलपमेंट होती है.
तो जो परमानेंट टीथ होता है उसकी ऑब्वियसली इसी तरह से सारे स्ट्रक्चर जो है उसके वो डेवलप होते हैं और फिर वो एक इरेक्टिव पोजीशन में आता है। ठीक है, सो द रूट ऑफ द प्रीवियस क्लोज और द रिसेंट क्लोज इज बेसिकली द रिजॉल्व। Now coming to the histological features that you can observe during the eruptive movements. Okay. The first point says that the periodontal ligaments and remodeling contributes to the eruptive movements. See that? Obviously, आपको पता है जब भी roots की जो eruption होती है अगर आप मॉर्फोलॉजी में आपने अक्सर देखा होगा कि रूट इज कॉमनली मोस्टली इरप्टेड वंस द टू थर्ड ऑफ द रूट हैज डेवलप्ड। ठीक है, तो उसमें ज्यादातर इरप्टिव मूवमेंट्स में रोल होता है वो होता है आपके पेरियोडोंटल लिगामेंट्स का। उसकी जो फोर्सेस होती हैं पेरियोडोंटल लिगामेंट्स की वो बेसिकली आपकी इरप्टिव जो मूवमेंट्स होती है उसमें एक रोल होता है। ठीक है, अब आपको पता है कि पेरियोडोंटल लिगामेंट्स दे हैव अ सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ फाइब्रोब्लास्ट दैट आर प्रेजेंट अराउंड देम। ठीक है, दीस फाइब्रोब्लास्ट बेसिकली इनकी जो कॉन्ट्रैक्टाइल एबिलिटी होती है दैट दे कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड wherever their activity is required they convert into myofibroblast and they can secrete numerous amount of proteins. ठीक है, यहाँ पे भी ये proteins secrete करेंगे। ठीक है, इसकी वजह से क्या होता है कि the remodeling process or the formation of new periodontal ligaments becomes very fast. ठीक है, तो last point आप देखिए in case of successional teeth the fibrosanal follicles forming a connection with the lamina propria or mucosa by a strand of connective tissue. ठीक है, so now in case of eruptive movement what is going to happen, ये अगर आप इमेज देख रहे हो तो इसमें अपने आपको बताता हूँ कि the last time आपने पढ़ी है the fibrocellular follicles are a connection with the lamina propria of the mucosa by a strand of connectivity. Now you have a look at this image. ठीक है, इसमें ये जो first arrow है, this is representing the alveolar bone part. ठीक है, second जो arrow है, this is representing the part of the oral epithelium, जिसका कि innermost part क्या होता है, lamina propria. ठीक है, उसके बाद आपको ये ब्लैक कलर की जो थिक से एरोहेड्स नजर आ रही है दिस इज बेसिकली अ स्ट्रैंड ऑफ कनेक्टिव टिश्यू। नाउ दिस पर्पल कलर्ड स्ट्रैंड ऑफ कनेक्टिव टिश्यू दिस इज कनेक्टेड टू द कनेक्टेड टू द लैमिना प्रोप्रिया थ्रू द सेल्स। इसके दरमियान जो सेल्स हैं दीज आर बेसिकली द फाइब्रोसेलुलर फॉलिकुलर सेल्स। ठीक है, तो आप ये देख रहे हो कि ये जो एल्वियोलर बोन वाला पार्ट है इसमें यहाँ पे एक पहले स्पेस बन गई। ठीक है, और ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि जो
ये वाला जो क्वेश्चन है जहाँ पे एरो पॉइंट आउट कर रहा है, यहाँ से बेसिकली क्राउन जो है वो बुफ का वो इरप्ट करता है, ठीक है। दिस इज द रीजन फ्रॉम वेयर द क्राउन ऑफ द बुफ इज गोइंग टू इरप्ट। इससे पहले जो है व्हेन द बुफ इज ऑलमोस्ट कंप्लीटली डेवलप्ड, जब क्योंकि क्राउन में इरप्ट होना होता है, क्या होता है कि देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ फाइब्रोसाइट और फॉलिकुलर सेल दैट इज कवरिंग द बोन। Those cells basically form an association between the lamina propria of the rural epithelium, and they also develop a strand of cells. ठीक है, ये strand of cells जो हैं basically इनकी contraction से क्या होता है? There is a space that is developed that actually assists in the eruption of the tooth into the oral cavity. Now this strand of cell जो कि आपको ये thick arrowheads में नजर आ रहे हैं, इसको आप कहते हो tubercular canals, ठीक है। ये जो strand है इसको आप कहते हो tubercular cord, ठीक है। ये जो बीच में space बनी है between the two bones, adjacent bone, इसको आप कहते हैं, this is basically a canal like structure, this is known as the tubercular canal, ठीक है। The tubercular cord and the tubercular canals, these basically, this is basically a channel through which the tooth is going to erupt into the oral cavity, ठीक है। यहाँ पे अगर आप इसमें जो है वो पॉइंट देखें, जो फर्स्ट पॉइंट है इस पिक्चर में, इस साइड के ऊपर, the channel that carries cord are known as ये जो cord-like structure है ना, that is hematoxylin stain, this is known as the tubercular cord, and the area in which this cord-like structure is present is known as the tubercular canal. ठीक है, वो तक है कि वंस द टूथ इज गोइंग टू द क्राउन ऑफ द टूथ इज गोइंग टू अप्लाई प्रेशर ऑन द बोन सो दैट इट कैन इरप्ट इनटू द ओरल कैविटी। उसकी वजह से क्या होता है, ये जो कैनाल है इट इज गोइंग टू वाइडन अप, ठीक है। अब आप देखेंगे जब टूथ जो है दैट इज कंप्लीटली डेवलप्ड एंड इट इज रेडी टू इरप्ट इनटू द ओरल कैविटी, दैट प्रेशर that it is going to exert on the bones is going to initiate the osteoclastic activity in that particular part, jahan se aapke jo bone encrypt hota hai uski bone resorption start hogi, theek hai, jiski wajah se kya hota hai ki ye cord like structure ke sath aapke jo tip of the crown hai wo attach ho jati hai, theek hai। This is how the eruptive pathway of the tooth is formed, and then the tooth is going to erupt into the oral cavity. Okay, so we will stop our lecture at this point, and now you have 10 minutes to ask any question up till the histology of the eruptive movements. We will continue this in our next lecture. Thank you.
इसमें अगर आप थोड़ा सा तो देखें, बेसिक हमेशा याद रखनी है, ठीक है। दिस इज समथिंग वेरी मच रिलेटेड टू द मॉर्फोलॉजी। तो आपको पता है कि जो आपके जो प्री मोलर्स होते हैं, फर्स्ट और सेकंड प्री मोलर, वो आपके डिसिडुअस फर्स्ट और सेकंड मोलर्स को रिप्लेस करते हैं, ठीक है। और जो आपके परमानेंट मोलर्स होते हैं, उनका कोई सक्सेशनल टीथ नहीं होता, यानी कि वो ऑलरेडी किसी दांत की जगह पे नहीं आते। दे आर जस्ट गोइंग टू इरप्ट इन टू न्यू स्पेस। न्यू स्पेस में कैसे आते हैं, क्योंकि विद एज आपका मैंडिबल ग्रो करता है, तो आपके परमानेंट फर्स्ट मोलर सेकंड मोलर की जगह बन जाती है, ठीक है। ओनली द प्री मोलर्स ऑब्वियसली दे आर नॉट प्रेजेंट इन योर डेसिडुअस कंडीशन, सो इन वो सिर्फ परमानेंट में ही आते हैं। तो परमानेंट पे वो किसकी जगह आ रहे होते हैं, इन प्लेस ऑफ द डेसिडुअस मोलर्स। This is a very basic thing that you need to remember. Obviously, like that, if you are grown till the age of, अगर आप तो corruption की ages देखें, till you I think getting about 8 to 10 years की age में आपकी testicles जो molars हैं, वो exfoliate कर जाते हैं, गिर जाते हैं, because they have to be replaced by the permanent molars, ठीक है। आपको पता तो है कि डिसिडुअस टीथ आर रिप्लेस्ड बाय द परमानेंट प्रीमोलर्स, और जो परमानेंट मोलर्स होते हैं वो इरप्ट करते हैं व्हेन द योर जॉ आर गोइंग टू इंक्रीज इन साइज। डिसिडुअस मोलर की जो इरप्शन है वो आपको बताया था, इन केस ऑफ pre-eruptive movements, सबसे पहले जो टीथ ग्रो करते हैं वो ऑब्वियसली टूथ जाम होता है, डेसिडुअस टीथ, वो पहले अपनी जगह पे आता है, ठीक है। Then all these deciduous teeth appear replaced by the permanent dentition. So the permanent dentition is basically going to replace all of your deciduous teeth, either they are anterior teeth or they are molars. Once all your permanent teeth have erupted sequentially, your deciduous teeth are going to exfoliate. आपने अक्सर ऑब्जर्व किया होगा कि अक्सर के बच्चे के दांत निकलते होते हैं, जब वो दांत निकलता है तो उसकी रूट नहीं होती, ठीक है। ये मैंने पहले ही बताया था कि वो रूट इसलिए नहीं होती, सिर्फ क्राउन वाला सेक्शन होता है अक्सर केसेस। वो इसलिए होता है कि जो आपकी रूट होती है, ड्यू टू द प्रेशर ऑफ द परमानेंट टूथ, उनकी जो डेसिडुअस टीथ की रूट होती है वो ऑलमोस्ट एवरी टाइम वो प्रिजर्व हो जाती है, ठीक है। इसलिए आपके हाथ में सिर्फ क्राउन वाला सेक्शन होता है। स्लाइड नंबर 8, ठीक है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये ठीक है, इसके बारे में आपने याद रखना है कि दिस इज बेसिकली द स्टेज ऑफ मिक्स्ड डेंटिशन। आपकी जब ये प्रैक्टिकल क्लास स्टार्ट होगी ना, तो ये मैं आपको मॉडल्स एक दफा दिखा भी दूंगा, ठीक है।
है, पहले मैं स्लाइड नंबर 8 एक्सप्लेन कर दूं, फिर आपको मैं बता दूंगा नेक्स्ट क्लॉज के साथ, ठीक है। तो दिस, अब ये किस तरह से होता है कि अगर आप सिर्फ अभी मेडिकल के ऊपर फोकस करें, ठीक है, उसमें मैंने आपको नीचे एक एरो हेड दिखाया हुआ है, ठीक है। ये एरो हेड जो है मेडिकल पे जो मैंने पॉइंट आउट किया हुआ है, ये आपको पॉइंट आउट कर रहा है एट द पोस्टियर ऑफ परमानेंट प्री मोलर, ठीक है। अब ये परमानेंट प्री मोलर कौन सा, ये सेकेंडरी मोलर है, ठीक है। इससे आगे वाला जो है दैट इज द फर्स्ट प्री मोलर, ठीक है। अब ये सेकेंड प्री मोलर कहाँ पे पड़ा हुआ है, इट इज बेसिकली प्रेजेंट बिटवीन द डाइवर्जेंट टूथ ऑफ द डेसिडुअस सेकेंड मोलर, ठीक है। बेसिकली जो परमानेंट प्री मोलर्स हैं वो रिप्लेस करते हैं डेसिडुअस मोलर्स को, ऑब्वियसली फिर ये एक्सफोलिएट हो जाएगा, ठीक है। और इससे पीछे कौन से दांत हैं, पीछे वाला दांत है इस प्री मोलर से पीछे, दैट इज द परमानेंट फर्स्ट मोलर, ठीक है। दिस इज बेसिकली द स्टेज ऑफ मिक्स्ड डेंटिशन। मिक्स्ड डेंटिशन इसको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगर आप इसके ऊपर फोकस करें तो एक तो मैंने ये मैंडिबल में प्री मोलर पॉइंट आउट किया हुआ है, इससे जो पीछे वाला दांत है दैट इज द परमानेंट फर्स्ट मोलर दैट इज ऑलरेडी इरप्टेड इन द ओरल कैविटी। मिक्स्ड डेंटिशन इसलिए कहते हैं कि अभी मेंडिबल के केस में देखो ये सेकंड प्री मोलर जो है जिसकी तरफ एरो हेड पॉइंट आउट कर रहा है दिस इज प्रेजेंट एट इन बिटवीन द रूट्स ऑफ द डेसिडुअस फर्स्ट मोलर, ठीक है। और इसके सेकंड मोलर के अगर आप फोकस करें पीछे अगर आप आ जाएं सेकंड मोलर आपको नजर आएगा उसने मेजरली टिल्ट हुआ है। मेजरली ये टिल्ट इसलिए हुआ है क्योंकि अभी जो मेंडिबल है वो उसने पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ। जब ये मैंडिबल प्रॉपर अपने डेवलप हो जाता है तो यही जो मेजरली प्लेस इंक्लाइंड सेकंड मोलर है ये प्रॉपर वर्टिकल या स्ट्रेट पोजीशन में आ जाता है ताकि ये सीधी तरह से ओरल कैविटी में इरप्ट हो सके, ठीक है। अब आप आ जाए मैक्सिला की तरफ, उसमें आप देखोगे जो मैंने सबसे आखिरी वाला जो दांत है दैट इज मैक्सिलरी सेकंड मोलर, परमानेंट मैक्सिलरी सेकंड मोलर, उसके तरफ मैंने पॉइंट आउट किया। इसमें आप देखिए कि मैक्सिला इज स्टिल ग्रोइंग, ठीक है, इट इज नॉट ग्रोन टू इट्स कंप्लीट लेंथ। इसमें क्या होता है कि जब अभी मैक्सिला ने पूरी तरह अपनी लेंथ पे ग्रो नहीं किया, सेकंड परमानेंट सेकंड मोलर के लिए भी रखने की जगह नहीं है, तो उस वक्त जो परमानेंट सेकंड मोलर होता है ये डिस्टली प्लेस होता है। और जब मैक्सिला पूरी अपनी लेंथ को गेन कर लेता उस वक्त यही दांत जो है वो प्रॉपर वर्टिकल पोजीशन में होके ओरल कैविटी में इरप्ट कर जाता है। इससे आगे आप आ जाए तो मैक्सिलरी फर्स्ट मोलर इरप्ट हुआ है, ठीक है। और एक और मैंने इसके ऊपर जो एरो पॉइंट आउट किया हुआ जो अभी दांत दिस इज द सेकंड प्री मोलर मैक्सिलरी सेकंड प्री मोलर जो कि कहां पे पड़ा हुआ है इन बिटवीन द डाइवर्जेंट मैक्सिलरी डेसिडुअस सेकंड मोलर, ठीक है। ये बेसिकली इन दांतों को प्री मोलर जो है वो डेसिडुअस मोलर्स को रिप्लेस करते हैं, ठीक है। सो दिस इज व्हाट यू नीड टू रिमेंबर इन दिस पिक्चर। यू कैन टेक एन इमेज ऑफ दिस पिक्चर एंड यू कैन देन वन रिवाइज दैट एट योर होम। ये इवन आप बुक का टेक्स्ट भी पढ़ोगे तो आपको ये डायग्राम बड़ी इजीली समझ आ जाएगी। सेकेंडली आपने से एक ने पूछा है इंट्रोसियस एक्सट्रोसियस, वो भी मैं आपको इसी पिक्चर पर समझा देता हूँ। एक इंट्रोसियस पोजिशन होती है, अगर यहाँ पे आप मैंडिबल की तरफ देखें तो मैंडिबल का सबसे जो एंड पे जो दांत पड़ा हुआ है दैट इज मैक्सिलरी सॉरी द मैंडिबुलर सेकंड मोलर, वो अभी बोन के अंदर ही प्रेजेंट है, ठीक है। इसको कहते हैं द इंट्रा ऑसियस पोजीशन ऑफ द फुट,
यानी कि दांत जो है भी बोन के अंदर प्रेजेंट है. ऑसियस इज द वर्ड यूज फॉर बोन. तो इन एक्स्ट्रा ऑसियस क्या होगा, जब दांत जो है वो इस बोनी ट्रैक्ट में से निकल के ओरल कैविटी में आ जाता है, दैट इज द एक्स्ट्रा ऑसियस पोजीशन. So this is how it is. Hope you have understood it till now. If you have any further clarifications, you can even ask me in the WhatsApp group. ठीक है, इसको भी आप लोग utilize करें. If you can't understand anything over here, I can guide you whatever you don't understand. Okay, so this is how it is. We will try to revise this if you don't have. जो भी आपके क्वेश्चन है वो आप नेक्स्ट लेक्चर में पूछ लेना, ठीक है, ताकि फिर हम इसको थोड़ा सा रिवाइज करके फिर आगे मूव करेंगे.